सारिआं नूं सत श्री अकाल, स्वागत करदी हाँ मैं तुहाडा अपने चैनल मैथ विद सुमनप्रीत कौर ते। मैं हाँ सुमनप्रीत कौर अते अज है 14 अक्टूबर 2023। अज दी इस वीडियो दे विच असी करांगे 14 अक्टूबर 2023 दे नाल रिलेटिड इंपोर्टेंट करंट अफेयर दे MCQ। हर एक MCQ दे नाल रिलेटिड मैं तुहानूं इंपोर्टेंट फैक्ट भी दसांगी, सो वीडियो नूं पूरे ध्यान दे नाल सुनना। जिहड़े भी स्टूडेंट इस वीडियो का PDF लैना चाहते हैं वो टैलीग्राम चैनल पर विजिट करके इस वीडियो का PDF भी लै सकते हैं। टैलीग्राम चैनल का लिंक मैं तुहानूं इस वीडियो के हेठां डिस्क्रिप्शन बॉक्स के दे दिता हुआ है। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए असी अज की यह वीडियो स्टार्ट करते हैं। जेकर तुहानूं वीडियो चंगी लगे तो प्लीज़ वीडियो नूं लाइक ते शेयर जरूर कर देना। ਇਸਰੋ ਦਾ ਦੂਜਾ ਸਪੇਸ ਪੋਰਟ ਕਿੱਥੇ ਸਥਾਪਿਤ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ? ਹਾਂਜੀ, ਇਸਰੋ ਦਾ ਦੂਜਾ ਸਪੇਸ ਪੋਰਟ ਥੁੱਥੂਕੁੜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਥਾਪਿਤ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਆਪਸ਼ਨ ਬੀ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ। ਤਮਿਲਨਾਡੂ ਦੇ ਥੁੱਥੂਕੁੜੀ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸਰੋ ਦਾ ਦੂਜਾ ਸਪੇਸ ਪੋਰਟ ਸਥਾਪਿਤ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਇਹ ਛੋਟੇ ਸੈਟੇਲਾਈਟ ਲਾਂਚ ਵਹੀਕਲ ਦੇ ਲਈ ਆ ਅਤੇ 2 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣ ਕੇ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ। ਅਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿੱਥੇ ਆ? ਇਹ ਤਾਂ ਦੂਸਰਾ ਵਾ। ਇਸਰੋ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਸਪੇਸ ਪੋਰਟ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਹੈ ਆਂਧਰਾ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ ਸ੍ਰੀ ਹਰੀਕੋਟਾ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇਸਰੋ ਦੀ, ਤਾਂ ਇਸਦੀ ਫੁੱਲ ਫੋਰਮ ਕੀ ਆ? ਇੰਡੀਅਨ ਸਪੇਸ ਰਿਸਰਚ ਔਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ। ਇਸਰੋ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਭਾਰਤ ਦੀ ਸਪੇਸ ਏਜੰਸੀ ਦਾ ਨਾਮ ਆ, ਜਿਸਦੀ ਫੁੱਲ ਫੋਰਮ ਆ ਇੰਡੀਅਨ ਸਪੇਸ ਰਿਸਰਚ ਔਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨ। ਇਸਦੀ ਸਥਾਪਨਾ ਹੋਈ ਸੀ 1969 ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਸਦਾ ਹੈੱਡਕੁਆਰਟਰ ਆ ਬੰਗਲੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਐਟ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟ ਇਸਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਆ ਐੱਸ ਸੋਮਨਾਥ। ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਧਿਆਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਣਾ। ਅਗਲਾ ਪ੍ਰਸ਼ਨ ਆ, ਕਿਸ ਨੇ ਹਾਲ ਹੀ ਵਿੱਚ IACC ਯਾਨੀ ਕਿ ਇੰਡੋ ਅਮੈਰੀਕਨ ਚੈਂਬਰ ਆਫ ਕਮਰਸ ਦੇ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਵਜੋਂ ਅਹੁਦਾ ਸੰਭਾਲਿਆ? ਇੰਡੋ ਅਮੈਰੀਕਨ ਚੈਂਬਰ ਆਫ ਕਮਰਸ ਦੇ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਵਜੋਂ ਅਹੁਦਾ ਸੰਭਾਲਿਆ ਵਾ ਪੰਕਜ ਬੋਹਰਾ ਨੇ। ਆਪਸ਼ਨ ਸੀ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ। ਹੁਣ ਇੱਕ ਅਪੁਆਇੰਟਮੈਂਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ ਤਾਂ ਨਵਨੀਤ ਮੂਨੌਤ AMFI ਦੇ ਨਵੇਂ ਚੇਅਰਮੈਨ ਬਣੇ। ਬੰਨੀ ਵਰਮਾ ਨੂੰ BHEL ਦਾ ਡਾਇਰੈਕਟਰੇਟ ਚੁਣਿਆ ਗਿਆ। ਅਨਿਰਬਾਨ ਮੁਖਰਜੀ ਨੂੰ PU GPO ਦੇ ਗਲੋਬਲ CEO ਵਜੋਂ ਚੁਣਿਆ ਗਿਆ। ਵਿਨੋਦ ਸਵਾਮੀ ਨੂੰ ਰਾਜਸਥਾਨ ਦੀ ਗ੍ਰੈਪਲਿੰਗ ਕਮੇਟੀ ਦਾ ਚੇਅਰਮੈਨ ਚੁਣਿਆ ਗਿਆ। ਰਾਮਾ ਸਵਾਮੀ NGICRE ਦੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਅਤੇ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਚੁਣੇ ਗਏ। ਅਗਲਾ ਪ੍ਰਸ਼ਨ, ਹਾਲ ਹੀ ਵਿੱਚ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਕ੍ਰਿਕਟ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਛੱਕੇ ਮਾਰਨ ਵਾਲੇ ਖਿਡਾਰੀ ਕੌਣ ਬਣੇ ਹਨ? ਹਾਂਜੀ, ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਕ੍ਰਿਕਟ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਛੱਕੇ ਮਾਰਨ ਵਾਲੇ ਖਿਡਾਰੀ ਬਣੇ ਆ ਰੋਹਿਤ ਸ਼ਰਮਾ। ਆਪਸ਼ਨ ਸੀ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ। ਰੋਹਿਤ ਸ਼ਰਮਾ ਨੇ ਟੋਟਲ 554 ਛੱਕੇ ਮਾਰੇ ਆ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕ੍ਰਿਸ਼ ਗੈਲ ਨੇ 553 ਛੱਕੇ ਮਾਰੇ ਸੀ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕ੍ਰਿਸ ਗੈਲ ਦਾ ਰਿਕਾਰਡ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਤੋੜ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਇੱਕ ਕ੍ਰਿਕਟ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ ਤਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਟੀਮ ਨੇ ਇੱਕ ਰੋਜ਼ਾ ਵਿਸ਼ਵ ਕੱਪ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਦੌੜ ਦਾ ਪਿੱਛਾ ਕਰਨ ਦਾ ਰਿਕਾਰਡ ਬਣਾਇਆ। ਇਹਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ ਆ? ਵਨ ਡੇ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੇ 4 ਵਿਕਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 344 ਰਨ ਬਣਾਏ ਆ। ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਮੀਨਿੰਗ ਇਹ ਆ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਦੌੜਾਂ ਬਣਾਈਆਂ ਵਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦੇ ਕ੍ਰਿਕਟ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ। ਵਿਰਾਟ ਕੋਹਲੀ ਨੂੰ ਡਰੈਸਿੰਗ ਰੂਮ 'ਚ ਬੈਸਟ ਫੀਲਡ ਆਫ ਦੀ ਮੈਚ ਨਾਲ ਸਨਮਾਨਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਡੈਵਿਡ ਵਾਰਨਰ ਨੇ ਇੱਕ ਰੋਜ਼ਾ ਵਿਸ਼ਵ ਕੱਪ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਤੇਜ਼ 1000 ਦੌੜਾਂ ਬਣਾਉਣ ਦਾ ਰਿਕਾਰਡ ਬਣਾਇਆ। ICC ਨੇ ਸਚਿਨ ਤੇਂਦੁਲਕਰ ਨੂੰ ਵਨ ਡੇ ਵਿਸ਼ਵ ਕੱਪ ਲਈ ਗਲੋਬਲ ਅੰਬੈਸਡਰ ਚੁਣਿਆ। ਅਜੇ ਡਜ਼ੇਜ਼ਾ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਕ੍ਰਿਕਟ ਟੀਮ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਬਣੇ। ਅਗਲਾ ਪ੍ਰਸ਼ਨ, ਅਮੈਰੀਕਾ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਮਹਿਲਾ ਜਿਲ ਬੀਡੇਨ ਦੁਆਰਾ ਹਾਲ ਹੀ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਭਾਰਤੀ ਅਮਰੀਕੀ ਨੂੰ ਸਨਮਾਨਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ? ਦੇਖੋ, ਅਮੈਰੀਕਾ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਮਹਿਲਾ ਜਿਲ ਬੀਡੇਨ ਆ ਜਿਸ ਨੇ ਪਹਿਲੀ ਭਾਰਤੀ ਔਰਤ ਭਾਰਤੀ ਅਮਰੀਕੀ ਔਰਤ ਨੂੰ ਸਨਮਾਨਿਤ ਕੀਤਾ ਵਾ, ਉਹ ਹੈ ਗੀਤਾਂਜਲੀ ਰਾਓ। ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਬੀ ਇਜ਼ ਦਾ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ। MCQ ਥੋੜ੍ਹਾ ਉਲਟ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਆ ਕਿ ਅਮੈਰੀਕਾ ਦੀ ਜਿਲ ਬੀਡੇਨ ਨੇ ਕਿਸ ਪਹਿਲੀ ਭਾਰਤੀ ਅਮਰੀਕੀ ਮਹਿਲਾ ਨੂੰ ਸਨਮਾਨਿਤ ਕੀਤਾ? ਤਾਂ ਗੀਤਾਂਜਲੀ ਰਾਓ ਨੂੰ ਕੀਤਾ। ਇਹ ਇੰਡੋ ਅਮੈਰੀਕਨ ਵਿਗਿਆਨਿਕ ਆ। ਅਗਲਾ ਪ੍ਰਸ਼ਨ, ਹਾਲ ਹੀ ਵਿੱਚ ਇੰਡੀਆ ਜਵੈਲਰੀ ਸ਼ੋਪਿੰਗ ਫੈਸਟੀਵਲ 2023 ਕਿੱਥੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ? ਹਾਂਜੀ, ਇੰਡੀਆ ਜਵੈਲਰੀ
शॉपिंग फेस्टिवल 2023 नवी दिल्ली दे विच शुरू होया। ऑप्शन सी इज़ द राइट आंसर। अगला प्रश्न, हाल ही विच किस राज विच सेतु बंधन योजना के तहत 118.50 करोड़ रुपए के 7 पुल प्रोजैक्टा मंजूरी दिती गई। हाँ जी, सेतु बंधन योजना के तहत 118.50 करोड़ रुपए के 7 पुल प्रोजैक्टा मंजूरी मिली है अरुणाचल प्रदेश के। ऑप्शन नंबर बी इज़ द राइट आंसर। हुणे मंजूरी अरुणाचल प्रदेश के 7 पुलों मिली है ज 7 पुल प्रोजैक्टा मिली है। तो देख सकते हो तुसीं मैप दे विच अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल है ईटानगर, इतों के चीफ मिनिस्टर आ पेमा खांडू, तो इतों के गवर्नर आ लैफ्टीनेंट जनरल कैवलिया त्रिविक्रम परनाइक। अरुणाचल प्रदेश का स्थापना दिवस 20 फरवरी मनाया जाता। अरुणाचल प्रदेश के नामदाफा नैशनल पार्क आ, पखुई नैशनल पार्क आ, मौलिंग नैशनल पार्क आ। अरुणाचल प्रदेश के खमती चौलों जी आई टैग मिले। अरुणाचल प्रदेश दुनिया की सब तो लंबी 2 लैन वाली सुरंग सैला टनल मुकम्मल होने के नेड़े आ, जानी कि 98% मुकम्मल हो चुकी है। भारतीय फौज और बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने अरुणाचल प्रदेश के अंजाव जिले के बैली ब्रिज का उद्घाटन किया। भारतीय फौज ने टांगा घाटी में अमृत सरोवर का उद्घाटन किया। अगला प्रश्न, हाल ही विच 6वीं सालाना तकनालोजी कॉन्फ्रेंस इनफिनिटी 2023 किथे आयोजित की गई। हाँ जी, 6वीं सालाना तकनालोजी कॉन्फ्रेंस इनफिनिटी 2023 है जिहड़ी, ये नोएडा दे विच आयोजित की गई। ऑप्शन सी इज़ द राइट आंसर। अगला प्रश्न, हाल ही विच विश्व दृष्टि दिवस कदों मनाया गया। हाँ जी, सब तो पहला तो मेन गल ये है कि हरेक साल 12 अक्टूबर नहीं मनाया जाता। विश्व दृष्टि दिवस 2023 12 अक्टूबर मनाया गया। ऑप्शन बी इज़ द राइट आंसर। ये हरेक साल अक्टूबर के दूजे वीरवार को मनाया जाता, तो इस बार अक्टूबर का दूजा वीरवार सीगा 12 अक्टूबर नूं, तां इस करके 12 अक्टूबर नूं विश्व दृष्टि दिवस मनाया गया। अन्नेपण दे बारे जागरूकता वधाउण दे लई इह जिहड़ा दिवस आ हरेक साल अक्टूबर के दूजे वीरवार नूं मनाया जाता। हुण अक्टूबर दे इंपोर्टेंट दिवस की गल आ, तां 1 अक्टूबर नूं बजुर्ग व्यक्तियों का अंतरराष्ट्रीय दिवस विश्व शाकाहारी दिवस मनाया गया। 2 अक्टूबर नूं अंतरराष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाया गया। 3 अक्टूबर नूं विश्व कुदरत दिवस मनाया गया। 4 अक्टूबर नूं विश्व पशु कल्याण दिवस मनाया गया। 5 अक्टूबर नूं विश्व अध्यापक दिवस मनाया गया। 6 अक्टूबर नूं विश्व सैरेब्रल पॉलिसी दिवस मनाया गया। 7 अक्टूबर नूं विश्व कपाह दिवस मनाया गया। 8 अक्टूबर नूं भारतीय हवाई सेना दिवस मनाया गया। 9 अक्टूबर नूं विश्व पोस्ट दिवस मनाया गया। 10 अक्टूबर नूं विश्व मानसिक सेहत दिवस मनाया गया। 11 अक्टूबर नूं अंतरराष्ट्रीय बालड़ी दिवस मनाया गया। अगला प्रश्न, हाल ही विच भारत अते किस देश ने कोर कमांडर पद्धर दा 20वें दौरे की मीटिंग की। हाँ जी, भारत अते चीन देश ने कोर कमांडर पद्धर दे 20वें दौरे की मीटिंग की है। ऑप्शन सी इज़ द राइट आंसर, चाइना। हुण चीन की गल की है, तो देख सकते हो तुसीं मैप दे विच चीन, चीन की कैपिटल की है बीजिंग, इतों की करंसी है रेनमिनवी, तो इतों के प्रेजीडेंट आ कौन ने चीन के प्रेजीडेंट, जल्दी नाल कमेंट बॉक्स के लिखो जिहड़े भी स्टूडेंट्स नूं चीन के प्रेजीडेंट बारे पता। चीन के प्रेजीडेंट आ जी जिनपिंग। चीन की हद दुनिया के सब तो ज़्यादा देशों नाल लगती है, 14 देशों के नाल चीन की हद लगती है। वर्ल्ड गोल्ड काउंसलिंग की रिपोर्ट के अनुसार चीन विश्व पद्धर से सोने की रिसाइकलिंग दे विच टॉप ते आ। चीन ने कोविड विरोध पहली इनहेलेबल वैक्सीन लॉन्च की। मच्छी के उत्पादन विच चीन टॉप ते आ। ई कचरे का सब तो वड्डा उपभोगता चीन आ। चीन की स्पेस एजेंसी का नाम आ चाइनीज नैशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन। चीन ने चाओ जिंग नूं अफगानिस्तान विच अपना नवा राजदूत चुनिया। भारत ने चीन तो सूरजी ऊर्जा की दरामद नूं 76% तक घटा दिता। चीन बच्चों द्वारा स्मार्टफोन की वरतों नूं 2 घंटे तक सीमित करने की योजना बना रहा। चीन ने 16 मेगावाट समर्था वाली दुनिया की सब तो वड्डी विंड टरबाइन सरगर्म किया।
अगला प्रश्न, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने हाल ही विच 4200 करोड़ रुपए के निवेश प्रोजैक्टा का नींह पत्थर कित्थे रखिया? हाँ जी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 4200 करोड़ रुपए के विकास प्रोजैक्टा का नींह पत्थर उत्तराखंड के विच रखिया। ऑप्शन बी इज़ द राइट आंसर। उत्तराखंड के विच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 4200 करोड़ रुपए के विकास के प्रोजैक्टा का नींह पत्थर रखिया। उत्तराखंड के विच गए सी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी उत्तराखंड के दौरे पर, तो उत्थे ही उन्होंने घोषणा की 4200 करोड़ रुपए के विकास प्रोजैक्टा की। हुण उत्तराखंड की गल की है तो देख सकते हो तुसी मैप दे विच उत्तराखंड, उत्तराखंड की कैपीटल आ देहरादून, एक समर कैपीटल आ गैरसे। इतों के चीफ मिनिस्टर पुष्कर सिंह धामी और गवर्नर आ गुरमीत सिंह। भारत का पहला नैशनल पार्क आ हैली नैशनल पार्क, इसकी स्थापना 1936 हुई सी। वर्तमान समय इसका नाम आ जिम कारबेट नैशनल पार्क। उत्तराखंड के विच हैली नैशनल पार्क आ, गंगोत्री नैशनल पार्क आ, राजा जी नैशनल पार्क आ, नंदा देवी नैशनल पार्क आ, वैली ऑफ फ्लावर्स नैशनल पार्क आ, गोविंद पशु विहार नैशनल पार्क आ। इतों के फेमस लोक नाच आ कमाऊनी, गढ़बाली, टहरी वन योजना उत्तराखंड राज विच आ, सब तो उच्ची चोटी नंदा देवी उत्तराखंड के विच आ, उत्तराखंड के विच फुलां दी घाटी आ। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री ने रुजगार प्रयाग पोर्टल लॉन्च किया। अमिताभ बच्चन उत्तराखंड विच होने वाली 6वीं विश्व आफत प्रबंधन कॉन्फ्रेंस के ब्रांड अंबेसडर बने। हरेला पर्व 2023 उत्तराखंड विच शुरू होया। उत्तराखंड सरकार ने लोकतंत्र सैनानी का माण भत्ता 16,000 रुपए तो वधा के 20,000 रुपए कर दिता। अगला प्रश्न, हाल ही विच किस राज सरकार ने स्वतंत्र अनुसूचित कमीशन की स्थापना नूं प्रवानगी दित्ती? हाँ जी, रीसेंटली महाराष्ट्र की गौरमेंट ने स्वतंत्र अनुसूचित कमीशन की स्थापना नूं प्रवानगी दित्ती। ऑप्शन नंबर सी इज़ द राइट आंसर, महाराष्ट्र। हुणे मंजूरी महाराष्ट्र की गौरमेंट ने दित्ती है, तो देख सकते हो तुसी मैप दे विच महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की कैपिटल आ मुंबई। इतों के चीफ मिनिस्टर आ एकनाथ शिंदे और गवर्नर आ रमेश बैंस। महाराष्ट्र के गुगामल नैशनल पार्क आ, बोरीबिली नैशनल पार्क आ, ताडोबा नैशनल पार्क आ, चंदौली नैशनल पार्क आ, संजय गांधी नैशनल पार्क आ, नमेगांव नैशनल पार्क आ, तनसा वाइल्डलाइफ सेंचुरी आ, लोनार झील आ, उजानी डैम आ, जैकबाड़ी डैम आ, कोयना डैम आ। भारत में मूंगफली का उत्पादन सब तो वध महाराष्ट्र में होता। महाराष्ट्र में सब तो वध सूती कपड़े के कारखाने आ। महाराष्ट्र सरकार ने लेक लड़की स्कीम नूं मंजूरी दित्ती। महाराष्ट्र सरकार 9/11 सूत्री प्रोग्राम लागू करेगी। महाराष्ट्र सरकार ने जर्मनी की पेशेवर एसोसीएशन फुटबॉल लीग नाल समझौते ते दस्तखत किए। महाराष्ट्र सरकार ने जन्माष्टमी ते प्रो गोविंदा मुकाबला करवाया। अगला प्रश्न, हाल ही विच 8वीं ब्रिक्स प्रतियोगिता कॉन्फ्रेंस 2023 का उद्घाटन किसने किया? 8वीं ब्रिक्स प्रतियोगिता कॉन्फ्रेंस 2023 का उद्घाटन अशोक भूषण ने किया। ऑप्शन नंबर ए इज़ द राइट आंसर। कल ही मैं तुहानू करवाया सी कि 8वीं ब्रिक्स की जिहड़ी कॉन्फ्रेंस आ, यह ब्रिक्स की 8वीं कॉन्फ्रेंस नवी दिल्ली दे विच होण वाली आ। तां 8वीं कॉन्फ्रेंस का उद्घाटन अशोक भूषण ने किया। ब्रिक्स की फुल फॉर्म आ ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना, साउथ अफ्रीका। अगला प्रश्न, हाल ही विच भारत अते किस देश ने रक्षा उद्योगिक सहयोग नूं डूंगा करन दे तरीकियां बारे चर्चा कीती? हाँ जी, भारत अते इटली ने कल मैं तुहानू करवाया है कि भारत अते इटली देश ने रक्षा उद्योगिक सहयोग नूं होर भी मतलब कि डूंघाई दे नाल जानण दे लई समझौते ते दस्तखत कीते सी। ते अज भारत अते फ्रांस देश ने रक्षा उद्योगिक सहयोग नूं डूंघा करन दे तरीकियां बारे चर्चा कीती आ। ऑप्शन सी इज़ द राइट आंसर, फ्रांस। हुण फ्रांस की गल आ तां देख सकदे हो तुसी मैप दे विच फ्रांस। फ्रांस की कैपिटल आ पैरिस, करंसी आ यूरो, प्रेजिडेंट आ इमैनुअल मैक्रोन। फ्रांस ने स्कूलों में औरतों पर अबाया पहनने पर पाबंदी लगा दी, जिन्हों आप बुरका बोलते हैं, मुसलमान पहनते हैं ना,
भारत फ्रांस के मार्सेल विच नवा कौंसलेंट खोलेगा। प्रधानमंत्री मोदी नू फ्रांस के सर्वोच्च सम्मान ग्रैंड क्रॉस ऑफ द लीजन ऑफ ऑनर नाल सम्मानित किया गया। प्रधानमंत्री मोदी नू फ्रांस की मिलिट्री परेड विच विशेष मेहमान वजो बुलाया गया। हाँ जी, इस दे नाल साडी अज दी ये वीडियो खत्म हुंदी आ। ये वीडियो तुहानू किस तरह की लगी कृपा करके कमेंट बॉक्स दे विच जरूर दस देना। जेकर वीडियो चंगी लगी होवे तां प्लीज़ वीडियो नू लाइक अते शेयर जरूर कर देना। धन्यवाद जी, थैंक्स फॉर वॉचिंग।